व्यूअर्स, कल हमने बात की थी कि इंडोर के हवाले से कि इंडोर आपने किस कंडीशन का बाय करना है। एक मुकम्मल एयर कंडीशन बाय करने से पहले उसमें कौन कौन सी चीज़ें देखी जाती हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आउटडोर के अंदर आपने कौन कौन सी चीज़ें देखनी हैं। तो सबसे पहले जब भी आपने आउटडोर को व्यू करना है तो सबसे पहले क्या देखने वाला होता है, उसका मतलब कि बॉडी कहीं से वो गल सड़ तो नहीं गई। बेसिकली ये मेरे पास एक ख़राब एयर कंडीशन था, पुराना एयर कंडीशन है, तो मैं इस पर वीडियो बनाने को सिर्फ एक आपको समझाने के तौर पे इस पर जो है डिटेल बता रहा हूँ कि अगर इस कंडीशन में एयर कंडीशन हो तो आपने बाय नहीं करना, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा रस्टिंग आ चुकी है। ठीक है, अगर बॉडी बिल्कुल क्लियर है, उसकी कहीं पे कोई रस्टिंग नहीं है, मोस्टली जो रस्टिंग होती है वो आपको इस एल की वॉल्व के एरिए में जो है वो रस्टिंग देखने को मिलती है। तो अगर ये बहुत ज़्यादा डैमेज है या इस तरह का डैमेज है, ये आप देख सकते हैं नीचे, तो ये एयर कंडीशन आपने इस तरह का बाय नहीं करना। उसका रीज़न क्या है कि वो कुछ साल और चलेगा, 1 साल या 1.5 साल, उसके बाद ये वाइब्रेशन की वजह से यहाँ से एल की वॉल्व वगैरह एरिया का जो है वो या टूट जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आपका जो पाइप है गैस वो निकलने का या लीक होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि वाइब्रेशन से पाइप जो उसके लगे होते हैं कॉपर पाइप वो डैमेज हो जाते हैं। तो इसलिए अगर इस तरह की कंडीशन में है तो आपने बाय नहीं करना, आप कोई साफ़ सुथरा सा इंडोर आउटडोर देख लें। तो इसके अलावा जो दूसरी चीज़ होती है उसमें सबसे पहले आपने बॉडी को देखना है। बॉडी अगर ओके है उसके बाद आपने ये फ़ैन देखना है कि कहीं से ये फ़ैन डैमेज तो नहीं है। आपने इसको जो है वो अच्छी तरह रोटेट करके देख लेना है कि फ़ैन जो है वो डैमेज नहीं है। ठीक है, उसके बाद जो अगली चीज़ होती है वो ये होती है कि बाज़ औक़ात ये जो एल की वॉल्व है, ये कस्टमर कहता है या बायर कहता है या सेलर कहता है कि ये जो है वो चेंज है। तो इसलिए कुछ टेक्नीशियन हज़रात कहते हैं कि ये जो चेंज क्यों हैं, ये जेन्युइन नहीं थे। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता। ये एल की जो वॉल्व होते हैं ये जेन्युइन ही होते हैं। अगर चेंज भी हो जाएं तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर इसके अंदर रेफ्रिजरेंट चेंज भी हो चुकी है तो वो भी अगर एक टेक्नीशियन ने प्रॉपर तरीके से वैक्यूम करके उसके अंदर एयर कंडीशन चार्ज की है तो इसका भी कोई इशू नहीं होता। अगर वॉल्व एक चेंज है या दोनों चेंज हैं तो कोई इशू नहीं है। लेकिन जो इशू होता है वो क्या होता है कि ये मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको ये जो अंदर इसके अंदर एक सील होती है, रबर होती है, जिसकी वीडियो मैंने पहले भी डिटेल से बनाई है कि ये बाज़ औक़ात लीक हो जाती है और बहुत टेक्नीशियन जो हैं वो इसको ऊपर टेफ्लॉन वगैरह करके गैस चार्ज करके चले जाते हैं और फिर एयर कंडीशन जो है वो लीक कर जाता है। तो इसके अंदर प्रॉपर एक रिंग होती है, उस रिंग को निकाल के उसके ऊपर सील होती है, वो सील को दोबारा लगा के लगाएं तो ये एल की वॉल्व दोबारा लीक नहीं होता। और टेक्नीशियन जब भी एयर कंडीशन को खोलें तो पहले इसके अंदर लुब्रिकेंट डालें या कंप्रेसर का ही ऑयल इसके अंदर इंजेक्ट करें और उसके बाद इसको खोलें या बंद करें, ताकि अंदर जो इसकी सील है वो भी लुब्रिकेट रहे, जिसकी वजह से वो रबड़ खुश्क हो जाती है और खुश्क होकर वो डैमेज हो जाती है, टेम्परेचर की वजह से भी डैमेज हो जाती है। तो इसलिए इन चीज़ों का ख्याल रखा करें। टेक्नीशियन हज़रात जब ये चीज़ का ख्याल नहीं रखते तो कस्टमर का नुकसान होता है। तो अगर कोई कहता है कि वॉल्व चेंज है तो एल की वॉल्व ये वाले होते हैं, ये बाज़ औक़ात चेंज होते हैं, अक्सर ही चेंज हो जाते हैं, क्योंकि इनको बार बार खोलना पड़ता है सर्विस के लिए। तो जब ज़्यादा टाइट करते हैं तो ये इसके ऊपर जो इसकी रिंग्स बनी हुई है डैमेज हो जाती हैं और एल की वॉल्व लीक करता है, इसलिए उसको चेंज करना पड़ जाता है। तो इसका कोई इशू नहीं है। उसके बाद बात कर लें कंडेंसर की, तो ये बैक साइड पे कंडेंसर होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये कंडेंसर जो है वो बिल्कुल जंग की वजह से और डस्ट की वजह से बिल्कुल चोक हो चुका है। तो ये कंडेंसर साफ़ नहीं होगा। ठीक है, इसको आप करें भी तो ये डैमेज हो जाएगा, जैसा कि ये देख सकते हैं आप कि ये डैमेज तो हो जाएगा मगर ये साफ़ नहीं होगा। मैं इसकी क्लोज़अप तस्वीर भी लगा दूंगा ताकि आपको डिटेल से समझ आए। तो ये देखें आप, तो इसको ये इससे बेंड करने से ये सिर्फ ना बेंड होता है बल्कि टूट जाती हैं पतरियाँ, तो ये जंग से ख़त्म हो चुकी हैं। तो इस कंडीशन के अंदर आपने मतलब कि अगर आप आउटडोर बाय कर रहे हैं तो इस कंडीशन में भी आपने बाय नहीं करना। आउटडोर का कम से कम कंडेंसर जो होता है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए, और उसको अगर हल्का सा भी बेंड करें तो डैमेज नहीं होना चाहिए। ठीक है, बेंड हो जाए डैमेज ना हो, क्योंकि बेंड तो सीधा हो सकते हैं लेकिन अगर ये डैमेज भी हो रही हैं तो इनका लाइफ टाइम मुकम्मल हो चुका है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगी वहाँ से बुरबरी होकर, और ये जो है कंडेंसर नहीं चलेगा, क्योंकि कंडेंसर अगर बेंड हुआ है तो उसको सीधा कर सकते हैं, लेकिन अगर उसके साथ डैमेज हो रहा है तो वो सीधा करते ही ये सारी पतरियाँ जो हैं वो ख़राब हो जाएंगी। तो कंडेंसर जो है वो उसका अच्छा होना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि जब ये गर्मियों के अंदर चलता है तो अच्छी एयर का पास होना ज़रूरी है इसके अंदर से। अगर ज़्यादा फ्रेश एयर पास नहीं होगी तो क्या होगा कि थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ने पे आपका जो अंदर कंप्रेसर लगा होता है वो ओवर हीट होकर ट्रिप कर जाता है।
तो उसकी ट्रिपिंग से क्या होता है कि एयर कंडीशन आपका काम छोड़ देता है। तो इसलिए कंडेंसर कम से कम आपने क्लियर लेना है। तो इस बात का ध्यान रखें कि जब भी एयर कंडीशन बाय करें तो कंडेंसर का खास ख्याल रखें। उसके बाद हम इसकी बॉडी ओपन करते हैं और उसके इंटरनल देखते हैं कि कंप्रेसर और अगर इसका कंडेंसर रिपेयर हुआ है तो उसका कैसे आपको पता चलेगा। तो ये हम इसको खोल के देखते हैं। मैंने इसका अपर कवर खोल लिया है और ये हमारे पास जो है चीज़ें आ गई हैं। यहाँ पे आपको जो देखने वाली चीज़ है, टेक्नीशियन नज़ारा सारा नहीं खोलते, अपर कवर ही खोल के देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये जो सारे यू बैंड हैं इनमें अंदर सोल्डरिंग नहीं है, रीफिलिंग नहीं है। तो ये बिल्कुल शार्प एज के साथ क्लियर आपको नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। तो इनके अंदर किसी किस्म का जो है वो कोई फिलिंग नहीं है आपको नज़र आ रही एंड तक, ठीक है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये मिलता है कि ये कंडेंसर रिपेयर नहीं हुआ, ठीक है। ये बिल्कुल उसी तरह ठीक है। और उसके बाद जब कंप्रेसर की तरफ हम देखें तो ये आप देखें कि वो आपको सामने नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे सोल्डरिंग भी हुई है और ये जैसे रीफ़िल भी हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ जो आपको नज़र आ रही है, ये देखें, ये कंप्रेसर इसका चेंज हुआ है, ठीक है। तो इस बात को आपने मद्देनज़र रखना है। यहाँ पे सोल्डरिंग की फिलिंग वो भी होगी, क्योंकि जो जेन्युइन कंपनी का जॉइंट होता है वो बिल्कुल जो है वो फिलअप नहीं होता और उसको बिल्कुल स्मूथ देखा जा सकता है। मैं साथ पिक्चर लगा दूंगा ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए, ठीक है। तो उसके साथ साथ अगर हम इसका आगे वाला कवर खोलेंगे तब हम इसको जज कर लेंगे कि ये कंप्रेसर हमारा चेंज है, लेकिन यहाँ से ही पता चल जाता है। तो यहाँ पे अगर कैपेसिटर इसका जेन्युइन नहीं है तो कोई इशू नहीं है। अगर इसका फ़ैन मोटर का जो कैपेसिटर जेन्युइन नहीं है तो कोई इशू नहीं है इसका, आप उसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखें कि ये हमारे पास जो है मोटर लगी हुई है, ये मोटर बिल्कुल फ्रेश है। एयर कंडीशन की कंडीशन के हिसाब से ये मोटर बिल्कुल हमें न्यू जैसी लग रही है। तो ये मोटर इसकी चेंज है, ठीक है। जैसे आपको इनडोर की कंडीशन अगर मिल रही है, अगर वैसी ही हमारे फ़ैन ब्लोअर की मोटर है तो इसका मतलब है कि ये चेंज नहीं हुई। लेकिन अगर ये चेंज हो भी गई है तो इसका इशू नहीं है, क्योंकि ये स्पेयर पार्ट जो है वो मिल जाते हैं, कंपनी से मिलते हैं। तो इसका कोई ज़्यादा इशू नहीं है अगर इसमें फ़ैन ब्लोअर मोटर जो है वो चेंज हुई हुई तो, ठीक है। ये यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट रखा जाता है कि ये जो इसका ये भी चेंज हुआ है वो भी चेंज है। तो चेंज होने का कोई इशू नहीं है। जब एक बॉडी पार्ट ख़राब होता है तो उसको ज़ाहिर सी बात है चेंज किया जाता है। लेकिन क्या होता है कि पैसे कम ज़्यादा करने के चक्करों में ये सारे फॉल्ट्स जो हैं वो कस्टमर या जो है वो टेक्नीशियन के सामने रखे जाते हैं या कस्टमर के सामने रखे जाते हैं, इनका आपस का मामला जो भी है। तो मैं अभी इसका जो है फ्रंट कवर खोलता हूँ और आपको कंप्रेसर की कंडीशन दिखाता हूँ ताकि आपको क्लियर पता चल सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने इसको ओपन कर लिया और ये देखें यहाँ पे लगा हुआ टांका, ये देखें, ये टांका आपको क्लियर नज़र आ रहा है, ठीक है, किस तरह लगा हुआ है। और ये हमारे पास जो है वो यहाँ पे भी आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ से हमें आइडिया हो जाता है कि ये कंप्रेसर हमारा चेंज हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा इस पर तो काम है, लेकिन अगर जब टांका नया लगता है तो ये सक्शन और डिस्चार्ज के पाइप के टांकों से ही क्लियर हो जाता है कि ये कंप्रेसर हमारा चेंज नहीं है। तो इस तरह आप किसी भी एयर कंडीशन का जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस पे काम हुआ है या नहीं। तो बाज़-औक़ात होता ये है कि इस साइड के जो कंडेंसर के यू बैंड हैं ये भी, ये देखें, अगर जेन्युइन आप देखेंगे तो इसके अंदर कोई जॉइंट नहीं है, ठीक है। ये जेन्युइन इसी तरह बैंड अंदर जा रहा है। लेकिन बाज़-औक़ात यहाँ पे भी इस तरह के दूसरी साइड जैसे यू बैंड लगे हुए हैं, इसी तरह यहाँ पे भी यू बैंड के टांके लगे होते हैं। तो यहाँ से भी पता चल सकता है कि हमारा कोई यू बैंड यहाँ से चेंज है, ठीक है। तो आउटडोर के कंडेंसर के हवाले से किसी भी रिपेयरिंग को आपने कबूल नहीं करना, क्योंकि वो हाई प्रेशर होता है एरिया। तो कंप्रेसर का सारा डिस्चार्ज का प्रेशर जो है वो कंडेंसर के अंदर स्टोर होता है, तो वहाँ से आगे कैपिलरी के ज़रिए इंडोर के अंदर जाता है। तो यहाँ पे आपने आउटडोर के अंदर जितनी भी रिपेयरिंग है वो आपने कबूल नहीं करनी, यानी कि आपने वो आउटडोर नहीं लेना जिसकी कंडेंसर के अंदर रिपेयरिंग हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उस पर वीडियो बनाएंगे, डिटेल से बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।